जय हिंद दोस्तों, ये वैगनार गाड़ी है। 96,220 किलोमीटर चली है, देख सकते हैं। और इसमें क्लच का आवाज़ आता है। क्लच प्रेस करेंगे तो आवाज़ आता है, ये देख सकते हैं। अभी तो नहीं आ रहा है, कभी कभी आता है। तो इसका क्लच बेयरिंग का प्रॉब्लम है और पैडल भी थोड़ा हार्ड हो गया काफ़ी। अभी नहीं आ रहा है, कभी कभी आता है आवाज़। हाँ देखिए, ये आवाज़ है। आप सुन सकते हैं, ये आवाज़ आ रही है। क्लच जैसे छोड़ेंगे आवाज़ जाता है। तो हम इसका अभी खोलेंगे क्लच। क्या रहता है, अभी नॉर्मल है। अगर जो इसको चला देंगे ना तो कुछ ज़्यादा नुकसान हो सकता है। इसके लिए पहले ही खोल के सही करना ठीक रहता है। और इंजन का कंडीशन ये है। ये है इंजन का कंडीशन। ये तो अभी हम खोलेंगे क्लच इसका। दोस्तों, ये क्लच केबल नया डालेंगे और ये क्लच प्लेट एमजीपी का और ये प्रेशर प्लेट नया डालेंगे। और फ्राइबिल ने फिट किया। अरे ये फ्राइबिल बेयरिंग ये डाल दिया। क्लच खोलने का तो क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट, फ्राइबिल बेयरिंग ये जरूर डाल देना चाहिए। फ्राइबिल बेयरिंग तो डाल ही देना चाहिए, क्लच का काम करते हैं कि ये तो बाद में प्रॉब्लम हो जाता है, उसके लिए पूरा खोलना पड़ता है। अभी हम क्लच प्लेट फिटिंग करेंगे, प्रेशर प्लेट। अरे बॉल तो निकालो, खेल रहे हो लोग। ये है नया क्लच प्लेट। ये रहेगा प्राइवेट साइड, ये वाला। ये हिस्सा प्राइवेट साइड और ये हिस्सा बाहर। ये पकड़ो जरा, ये देखो कपड़ा पहनना। देखो तो इसको आगे थोड़ा एक और बॉल है। 6 साढ़े 5 हो गए। काट के
ये प्रेशर प्लेट, इसको जो है ऐसे इंस्टॉल करेंगे। ये जो डीप वाला भाग है ये ऐसा रहेगा बाहर की तरफ, अरे मैच लगा बे, और ये जो है मैच लगा। जो स्लिप है वो ट्रैवल साइड में। बाहर के लगेगा, बाहर के लगा। अरे मांगना, मैं खेल रहा है ना, बोल रहा है ना खेल। एक और है। आजा आजा आजा, बस तेरा काम हो गया, जितने के लिए भेजा था। ए जेडी कहाँ जा रहा है? हटो। कौन फेंक के मारा? सीधा किधर गया? अभी हम इसको इंस्टॉल करेंगे। पाणी तर पिऊन येतो, अरे पाणी प्यायचं, मी थांबणार नाही। ते चालू केली बघ, मागना में है ना, बाकी मालूम में है। एक कुणाला इधर सुमित बोल रहा था आप लोग नहीं, क्या बोला सुमित? हाँ? क्या बोला आप? कुछ नहीं बोला, ऐसे मस्ती कर रहा था। वो बहुत चढ़ा था बड़ा था ना, इसलिए बोला। थोड़ा रस्ट है तो हम इसको हल्का सा ग्रीस लगाएंगे केवल नाम के लिए, ताकि ये इस पर पिन में रस्ट ना रहे। ज़्यादा लगा देंगे तो अंदर जाएगा। अभी हम इसको इंस्टॉल कर देंगे। टॉप सॉफ्ट है नहीं तो अब अपन ऐसे ही मेजरमेंट लेके इसको जो है फंसाएंगे। ऐसे ही मेजरमेंट लेना पड़ेगा, हमेशा ऐसे ही करते हैं।
हल्का सा नीचे। थोड़ा ऐसे घुमा लेंगे, देख लेंगे चारों तरफ बराबर है क्या, तो मालूम पड़ जाएगा। तो अभी ये हमारा सेंटर परफेक्ट है। अब इसको लॉक कर देंगे यहाँ पे, ऐसा ये फंसा लिए, फुल टाइट में देंगे। अब एक बार और चेक कर लेंगे, सेंटर बराबर रहेगा। सेंटर दोस्तों अपना परफेक्ट है। फ्राइबल में ये हमने लाया है
इसका MGP का ट्रैवल बेयरिंग, और ये क्लच बेयरिंग, सॉरी। बराबर है। बराबर। ठीक है दोस्तों, तो ये कंप्लीट करने के बाद हम फिर से करेंगे। वीडियो अच्छा लगा इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट भी करिए कैसा लगा वीडियो। तो आप भी अपना कुछ ये दीजिए, तो हम आगे का ही करेंगे। नमस्कार। अभी हम इसका ट्रायल मारेंगे, देखेंगे कैसा। गाड़ी तो रेडी हो गया, क्या सही हो गया। क्लच तो एकदम पानी हो गया, स्मूथ हो गया पूरा। देखते ट्रायल मारे। कैलिपर ग्रीसिंग करने से आवाज़ भी गया, गड़गड़ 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 करता रहता। अभी लगता ही नहीं पैर को। बस 3 नंबर में अटक गए। 3 नंबर गेट नहीं इंगेज हो रहा था बराबर। नंबर डालने के लिए सेकंड ग्रेड में आना पड़ता था। अभी सही हो गया। फाइनली हमने ट्रायल मार दिया, गाड़ी ओके है। फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन हिट कर लीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।